नॉर्दर्न आयरलैंड के काउंटी टायरोन के ओमाग में पिछले कुछ हफ्तों से लगातार रात 10 बजे से लेकर आधी रात को लोगों को अजीब भिनभिनाने की आवाजें आ रही हैं। लोग इससे इतने परेशान हैं कि रात को सो नहीं पा रहे। दुनिया भर में कई ऐसे जीव हैं जिनकी आवाज बहुत तेज और अजीब होती है, लेकिन ये कई बार लोगों को डरा भी देती है। इसी तरह हाल के हफ्तों में नॉर्दर्न आयरलैंड के एक शहर में जो हो रहा है वो लोगों की समझ से परे है और उतना ही डरा भी दे रहा है। रात भर आती है अजीब जीव की आवाज। दरअसल काउंटी टायरोन के ओमाग में पिछले कुछ हफ्तों से लगातार रात 10 बजे से लेकर आधी रात में लोगों को अजीब भिनभिनाने की आवाजें सुनाई दे रही हैं। फरमानग और ओमग जिला परिषद के एक प्रवक्ता ने बीबीसी को बताया कि ये आवाज इतनी तेज है कि शहर में लोगों का सोना भी मुश्किल हो गया है। चूंकि ये आवाज बहुत बड़े एरिया में आ रही है, इसलिए इसके सोर्स तक पहुंचना बहुत मुश्किल हो गया है। ये डराने वाला है क्योंकि कई लोग इसे एलियन के आने, दुनिया खत्म हो जाने या किसी खतरनाक जानवर के अस्तित्व से जोड़ रहे हैं। पार्षद स्टीफन डोनेली ने कहा कि आवाजों ने कई हफ्तों से लोगों की नींद उड़ाए हुए है। उन्होंने आरटीई रेडियो को बताया, कुछ लोगों को तो मानो इसकी आदत हो गई है। जब सुर्ख गुलाबी हुआ था आसमान, ये कोई पहली बार नहीं है जब ऐसा कुछ हुआ हो। कुछ समय पहले ब्रिटेन के एक शहर में आसमान एकाएक पिंक हो गया था, जिससे लोग काफी घबरा गए थे। हालांकि बाद में इसका कारण मालूम हुआ, जो कि साइंस पर आधारित है। दरअसल 400 मिलियन टमाटर उगाने वाली एक एग्रीकल्चर कंपनी ने ये आर्टिफिशियल लाइट छोड़ी थी। केंट लाइव की रिपोर्ट के अनुसार थानेट अर्थ एक बड़ी इंडस्ट्रियल फैक्ट्री है जो थानेट आइल पर बिर्चिंगटन में स्थित है। यह देश का सबसे बड़ा ग्रीन हाउस कैंपस है जो 90 एकड़ भूमि को कवर करता है।